गुड़ गुड़ यदि आप उसमें थोड़ा सा काली मिर्च मिला दें, काली मिर्च पीस करके, काली मिर्च और अदरक का पाउडर करके यदि गुड़ को आप थोड़ा सा मिला करके गोली बना करके रखते हैं या 1-2 ग्राम सेवन करते हैं, चूसते हैं, तो आपकी खांसी के लिए बहुत ही रामबाण है, खांसी के लिए बहुत ही लाभकारी है। और यदि मान लीजिए आपको, जैसे मैंने बताया कि लगे हुए हैं, भयानक रूप से दस्त रुक भी नहीं रहे हों, तो उस गुड़ के अंदर थोड़ा बेल का पाउडर मिला लें, बेल का पाउडर और थोड़ा सा गुड़ सेवन करें, तो उससे आपका पेट हो जाता है सेट और उसकी जो परेशानी है वो हो जाती है दूर। तो पेट